बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक है। तो अपनी वीडियो शुरू करते हैं और देख सकते हैं अभी मेरे हाथ में मेरा गंजा मुर्गा। मैंने इसको क्यों पकड़ा हुआ आपको बता दूँ। ये ना अभी झगड़ा था मुर्गी के साथ, जो कि हमने कल मुर्गी को कोई मुर्गी को आपके सामने दाना पानी खिलाया था, उस मुर्गी के साथ था झगड़ा। और अभी ये मुर्गी वो इधर नहीं है, ये दूसरी मुर्गी है सारी माशाल्लाह हमारी। देखें तो आज मैंने इनको फीड नहीं इनकी डाली, वो क्यों वो वहाँ भी आपको वजह बता देता हूँ। अब ये इसका मैं आपको चेहरा दिखा देता हूँ। ये देखें कैसे झगड़ के ना इसका ये सब मुर्गियों से झगड़ता है। जो मुर्गी इससे क्रास निकाले, देखें इसके कलगी के ऊपर ज़ख़म बने हुए हैं। आप गौर से अगर देखें तो ज़ख़म बने हुए हैं इसकी। मैं रुक जा तो फ्रेंड ये देखें कलगी के ऊपर सारे ना ज़ख़म बने। ये कलगी के नीचे भी एक आपको नज़र आ रहा होगा इसका ज़ख़म।